So this is the second stream which is called nationalist view of thinking. Simultaneously, in India also universities were taking place. British were making universities in Calcutta and Madras and other places. And with the advent of the setup of university system in India, first of all, Indian scholars went to Europe to attend higher education. बहुत सारे लोग शुरुआती जो भारतीय विश्वविद्यालयों के जो ओरिजिनल डिपार्टमेंट्स थे उनके फाउंडर्स वो पहले इंग्लैंड गए, पहले लोग विलायत जाते थे पढ़ने, वहां से पढ़ के आए और आगे उन्होंने अपनी अपनी यूनिवर्सिटी में जिसको जहां जगह मिली उन्होंने ओरिजिनल डिपार्टमेंट्स क्रिएट किए. एंड दीज इनिशियल डिपार्टमेंट्स ऑफ दैट टाइम यूनिवर्सिटीज ऑल्सो टॉट द सेम स्ट्रक्चर ऑफ सिलेबस विच वर टॉट इन यूरोपियन यूनिवर्सिटीज. और ये जो उनका सिलेबस था वो उसका एक खास पर्टिकुलर पर्सपेक्टिव था जिसको हम सोशियोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव कहते हैं. इट इज ऑल्सो अ सेकुलर पर्सपेक्टिव, मीन्स टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर एंड इंटरनल डायनेमिक्स ऑफ द सोसाइटी. देर इज नो नीड फॉर एनी supranatural or transcendental intervention. Society for them is a secular institution. Different parts of society, different type of relationships found in the society. The whole panorama of internal dynamics of the society is a matter of secular consideration. We need not to explain all these things on the basis of something other or something transcendental archetype or a spiritual pattern. Yes, nothing divine is needed. This is called sociological perspective. And the second one is called anthropological perspective. I am fortunate enough to have a companionship of one of the great social scientists of 20th century, Professor A.K. Saran, who taught sociology in the Department of Sociology in University of Lucknow during 60s. Though he was a professor of sociology, he was a staunch critique of the foundations or underlying principles of the sociology. Professor Saran used to say that sociology came in the existence because of the Industrial Revolution. Sociology came because of Industrial Revolution, to make people convenient with the logic and with the conditions of the industrial society. Sociology came to preach them. उन्होंने कहा कि अगर औद्योगिक क्रांति नहीं हुई होती तो समाजशास्त्र जैसा विषय आया ही नहीं होता. औद्योगिक क्रांति के मूल्यों को लोगों को स्वीकृत कराने के लिए, टू मेक और डेवलप एक्सेप्टेबिलिटी ऑफ द वैल्यूज क्रिएटेड बाय इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, सोशियोलॉजी केम इनटू एक्जिस्टेंस. इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन वाज अ सेकुलर रिवोल्यूशन बेस्ड ऑन मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी. उसके जो नए नए पैरामीटर्स, जो उसके नए नए जो गतिविधियां सामने आ रही थी, उसके प्रति लोगों को विनम्र बनाने के लिए समाजशास्त्र एक विद्या के रूप में प्रकट हुई. और वो कहते हैं कि यदि इंपेरियलिज्म ना आया होता, यदि साम्राज्यवाद ना आया होता, तो एंथ्रोपोलॉजी जैसी कोई विद्या ना ही होती. सो एंथ्रोपोलॉजी इज ए सब्जेक्ट ऑफ इंपेरियल connotation. Anthropology. Anthro means man, po means like, and logy comes from logos, that is wisdom or knowledge. Attempting knowledge about those who seem like man. They are not man, for looking like man.
And who attains this knowledge? Who has the authority to claim this knowledge about these animals who are looking like man of Asia and Africa and Australia? About Ramapithecus, Australopithecus, Java man, Peking man, Neanderthal man. These were the subject matters of anthropology, the development of man or the evolution of man. This authority is solely with the European man, the Cro-Magnon man. Therefore, there is no anthropology of European man till date. यूरोपियन मैन की कोई एंथ्रोपोलॉजी नहीं. यूरोपियन मैन को यह अधिकार है कि वो दुनिया की जो और मानवीय जातियां हैं जो वस्तुतः मनुष्य नहीं है तो मनुष्य की तरह दिखती हैं उनका अध्ययन करें. यही एंथ्रोपोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर है. इट इज सिंपली एन इंपीरियल साइंस. अगर वो मनुष्य की तरह दिखती और मनुष्य नहीं है तो इसका आधार क्या है? वो सभ्य नहीं है. और इसीलिए वो जो आए अपना साम्राज्यवाद लेकर के, अपना उपनिवेशवाद लेकर के, तो कहा गया कि दे आर ऑन सिविलाइजिंग मिशन. वो हमें सभ्य बनाने के लिए आए. उन्होंने हम लोगों के लिए कहा कि यू पीपल आर व्हाइट मैन्स बर्डन. तुम लोग हम सफेद चमड़ी वाले लोगों के लिए सिर दर्द हो. हम तो तुमको आदमी बनाने आए. एंड द मैन हु इज कॉल्ड पायनियर ऑफ इंडियन रेनेसांस, राम मोहन राय, एक्सेप्टेड this logic and he told that if British will go back, we have to make cable to ask them to come back. कि अगर ये अंग्रेज हमको बिना आदमी बनाए चले गए वापस तो हम इनको टेलीग्राम देकर के वापस बुलाएंगे कि आइए और हमको आदमी बनाइए. उन्होंने जब अपनी ग्रांट देनी शुरू की शिक्षा के लिए तो एक संस्कृत विद्यालय को उन्होंने अपनी ग्रांट देनी चाहिए. राम मोहन राय ने उनको रोक दिया. कहा कि आप फिर हमको उधर ही ले जाना चाहते हो उसी अंधेरे की तरफ जहां से निकलने की हम बाट जो हो रहे हैं आपके साथ है. आप किसी अंग्रेजी स्कूल को खड़ा करिए. ये चीजें सुनने में हम लोगों को अनकंफर्टेबल लगती है लेकिन ये फेस करना पड़ेगा. तो आप देखिए जो पूरी जो एंथ्रोपोलॉजी की स्ट्रक्चर है वो एक इंपीरियल साइंस है. पूरी जो सोशियोलॉजी है वो एक इंडस्ट्रियल साइंस है. कैसे how and up to which extent we develop human consciousness in the position to accept the logics behind the creation of industrial civilization and imperial civilization. Sociology and anthropology are made for these two. But unfortunately, the whole academic discourse of Indian universities, even today, 95% of Indian researches taking place in the field of social sciences and humanities, in political science, in sociology, in economics, in anthropology, in linguistics, in philosophy, in history, in each and every field of humanities and social sciences are overshadowed by this sociological, anthropological perspective. Aaj bhi. Sara kaam isi perspective se hota hai. Sara vidya vimarsh Bharati Vishwavidyalayon ka samajshastri नृशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य पर आधारित है. हाँ, सो दिस इज अनदर फैक्टर द सोशियोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव व्हिच प्लेड इट्स इंपॉर्टेंट रोल इन शेपिंग आवर मेंटल कॉन्फिगरेशन. अनदर वन इज द मार्क्सियन पर्सपेक्टिव. 1917 बोल्शेविक रिवोल्यूशन टुक प्लेस इन रशिया. ये कहा गया कि एक सदा से शोषण करने वाला वर्ग रहा है और एक सदा से शोषित होने वाला वर्ग रहा है. तो पहली बार शोषित होने वाले वर्ग ने शोषण करने वाले वर्ग को समाप्त करके एक क्लासलेस सोसाइटी कायम की. मार्क्स वाज ऑफ द ओपिनियन दैट द हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन इज अ हिस्ट्री ऑफ क्लास स्ट्रगल बिटवीन द एक्सप्लॉइटेड एंड एक्सप्लॉइटर्स. नाउ फॉर द फर्स्ट टाइम in Russia, in Bolshevik revolution, this class structure had been abolished through the revolution and the system of communism took place, which ultimately lasts in 1990. 70 saal bhi wo vyavastha chal nahi payi
और सारे सोवियत संघ के जो देश उसमें समाहित थे वो सभी टूट टूट करके उससे अलग हो गए। ये सब यूक्रेन और रशिया ये सब एक में थे, उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान किर्गिस्तान ये सब मिलकर के एक सोवियत यूनियन बने थे, यूएसएसआर यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स, दे अल्टीमेटली डिसइंटीग्रेटेड इन 1990। 70 साल भी व्यवस्था नहीं चल पाई, लेकिन वो जो क्रांति की जो ज्वाला भड़की रूस से उसने बहुत इंस्पायर किया लोगों, कार्ल मार्क्स, चे ग्वेरा, फिडेल कास्ट्रो, ये सब हम लोगों के समय में हीरो होते थे। हम लोगों के समय में जब यूनिवर्सिटी में लड़के पढ़ते थे तो वो कुर्ता और जीन्स पहने, झोला लटकाए, उसमें दास कैपिटल मार्क्स के लिए, दाढ़ी वाड़ी बढ़ाए, बाल जो है बिल्कुल बेतरतीब, 10 दिन से नहाए नहीं, और सब वो मार्क्सिज्म पर बहस करते हुए आपको मिल जाते थे। जेएनयू में अभी तक 10 साल पहले तक ये वातावरण था, थोड़ा वहां चीजें चेंज हो रही है, विद्यार्थी परिषद वालों ने थोड़ा झगड़ा वगड़ा किया तब जाकर के वहां इतना खुल करके नहीं हुआ। उच्चे ग्वेरा की टी शर्ट मिलती थी, फिदेल कास्ट्रो की फोटो कमरे में, कार्ल मार्क्स की तस्वीर लगाए। इस मार्क्सियन रिवोल्यूशन ने भी हमारे मेंटल कॉन्फ़िगरेशन को बहुत प्रभावित किया, और इस मार्क्सियन फिलोसफी का यह मानना था कि जो भी सिविलाइजेशनल रिलेशंस हैं उनको हम केवल प्रोडक्शन और प्रोडक्शन के मीन्स के रिलेशनशिप के आधार पर समझ सकते हैं। मार्क्स वाज ऑफ द ओपिनियन दैट इट इज नॉट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ व्हिच हैज क्रिएटेड इनइक्वालिटी विद इन द सोसाइटी, बट इट इज द मोड ऑफ प्रोडक्शन विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द क्रिएशन ऑफ इनइक्वालिटी इन द सोसाइटी। सो इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड द रियलिटी बिहाइंड द इनइक्वालिटी इन द सोसाइटी, वी हैव टू एग्जामिन द फिनोमिना ऑफ मोड ऑफ प्रोडक्शन। सो दिस मार्क्सिस्ट फिलोसफी एक्सप्लोर्ड दिस आइडिया दैट इफ वी वॉन्ट टू अंडरस्टैंड और टू चेंज द वर्ल्ड वी हैव टू अंडरस्टैंड द डायनामिक्स of this mode of production. Okay, Marx was the first philosopher who told that philosophers have tried to understand the world, now the time is to need change the world. उसने कहा कि अभी तक दार्शनिकों ने दुनिया को समझने की कोशिश की, अब समय यह है कि हम दुनिया को बदल दें। इतना arrogance, इतना अहंकार, और 70 साल वो चीजें नहीं चल पाई, बहुत काफी flaws है उसमें, कभी हम लोग उसको अलग से समझने की कोशिश करेंगे, और जरूरी है उसको समझना। मोड ऑफ प्रोडक्शन का मतलब यह है कि आप किन चीजों से प्रोडक्शन करते हैं। जो आपके आर्थिक संसाधन है वो कैसे उत्पन्न होते हैं, इकोनॉमिक रिसोर्सेस आपके कैसे पैदा होती हैं, उस पर जो है वो दुनिया का इतिहास निर्भर करता है। और उसने कहा कि वो एक ऐतिहासिक पैटर्न है, उसको हिस्टोरिकल मेटेरियलिज्म ही कहा जाता है, या मेटेरियलिस्टिक एक्सप्लेनेशन ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है, कि पहले सबसे पहले एक स्लेवरी सिस्टम था जिसमें मास्टर और स्लेव थे, उसमें मास्टर स्लेव को एक्सप्लॉइट करता था। फिर फ्यूडल सिस्टम आया, उस फ्यूडल सिस्टम में जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे वो फ्यूडल लॉर्ड्स फार्मर्स को एक्सप्लॉइट करते थे। उसके बाद फिर ये कैपिटलिस्ट सिस्टम आया जिसमें जो कैपिटलिस्ट है वो लेबर क्लास को एक्सप्लॉइट करता है। तो ये जो सिस्टम है मोड ऑफ प्रोडक्शन, कैसे हम प्रोडक्शन करते हैं, अगर हम इसकी इंटरनल डायनेमिक्स को समझ जाएं तो हम एक्सप्लॉइटेशन और एक्सप्लॉइटेशन के कारण जो इनइक्वालिटी होती है उसके नेचर को समझ जाएंगे। ये उसका कहना कि इन जिन टर्म्स में हम आजकल इन चीजों को देखते हैं उन टर्म्स में उन चीजों को नहीं देखता। उसका एक उसने तो एशिया के बारे में जो धारणा रखी है वो एक बहुत ही मतलब बहुत नीची निगाह से एशिया के देशों को देखता है, और वो कहता है कि एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन, एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन। कि उसने कहा कि ये जो एशिया के देशों में होता है कि छोटी छोटी जगह पर किसान कुछ अन्न उगाते हैं, कुछ कारीगर हैं वो कुछ उत्पन्न करते हैं, कुछ बनाते हैं, कुछ कला कौशल दिखाते हैं, ये तो बहुत ही सड़ी हुई व्यवस्था है और इसको जल्दी से जल्दी समाप्त कर दिया जाना चाहिए। और इस मामले में वो ब्रिटिश इंपीरियलिज्म को एक तरफ ही क्रिटिसाइज्ड ब्रिटिश इंपीरियलिज्म बिकॉज ऑफ इट्स कैपिटलिस्ट कैरेक्टर,
But in Indian perspective, he praised British imperialism for destroying the native Indian mode of production system. बड़ा इंटरेस्टिंग है उसका महाराष्ट्र, लेकिन मोटे तौर से उसने दुनिया के इतिहास को इस तरीके से डिफाइन किया। उसमें बड़े इंटरनल फ्लॉज हैं। क्यों? तो इसको समझना बहुत जरूरी है। उसके बहुत और भी आंतरिक उसकी विसंगतियां हैं, उसको हम लोग कभी किसी लेक्चर में और अलग से डिस्कस कर लेंगे। तो ये तो मार्क्सियन रिवोल्यूशन है। इस मार्क्सियन रिवोल्यूशन ने भी बहुत प्रभावित किया, यंग लोगों को प्रभावित किया, हमारे उस समय के जो फ्रीडम मूवमेंट में जो काम करने वाले जो लीडर्स थे उनको प्रभावित किया, और एक पूरी की पूरी एक सोशलिस्ट थिंकर्स की एक धारा भारत में निकल गई। आप उसमें जवाहरलाल नेहरू को भी रख सकते हैं, उसमें आप जयप्रकाश नारायण को, आचार्य नरेंद्र देव को, राम मनोहर लोहिया को, अच्युत पटवर्धन को, मानवेंद्र नाथ रॉय को, ये सभी वो जो सोशलिस्ट धारा थी उसके प्रतिनिधि थे, और अभी भी उसका प्रभाव दिखाई देता है। ये लालू यादव, ये मुलायम सिंह है ना, सब अपने आप को सोशलिस्ट मानते हैं, इतने महाभ्रष्ट हैं, ये सब अपने आप को सोशलिस्ट मानते हैं, ये सब अपने आप को लोहिया की विरासत का मानते हैं, जयप्रकाश की विरासत का मानते हैं। जेपी भी सोशलिस्ट, हाँ जेपी भी सोशलिस्ट है। बाद में जेपी ने लिखा इस बात को कि मैंने साम्यवाद के मंदिर में बहुत समय तक देव अर्चना की, लेकिन मुझे पता चल गया कि साम्यवाद के अंदर इस प्रकार की कोई प्रेरणा नहीं है जो एक अच्छा आदमी बना सके। दिस वॉज कन्फ्यूज्ड बाई जेपी, जयप्रकाश नारायण। फॉर ए लॉन्ग टाइम आई यूज टू वर्शिप इन द टेम्पल ऑफ कम्युनिज्म, बट नाउ आई हैव अ फर्म बिलीफ दैट देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ एनी इंस्पिरेशन फ्रॉम विद इन द कम्युनिज्म टू मेक ए गुड मैन। दिस वॉज कन्फ्यूज्ड अल्टीमेटली बाई जेपी, लेकिन बहुत सारे एडिशन जो है वो समाजवाद के आपको देखने को मिलते हैं। तो ये आप देखिए, ओरिएंटलिज्म, नेशनलिज्म, सोशियोलॉजिकल एंड एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव एंड कम्युनिस्ट पर्सपेक्टिव एंड साइमल्टेनियसली सोशलिस्ट पर्सपेक्टिव, दीज आर द पर्सपेक्टिव्स व्हिच मूव अराउंड अस, एंड विद द हेल्प ऑफ दीज पर्सपेक्टिव्स वी मेक आवर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस रिगार्डिंग एनीथिंग व्हिच कम्स बिफोर अस इन सोशियो पोलिटिकल एंड इकोनॉमिक मैटर्स। बट पैरेलल टू ऑल दीज, one stream was also there in the form of undercurrent, that was the traditional approach, and it starts recently by Gandhi, it passes through Vivekananda, Anand Kumar Swami, Rabindranath Tagore, Badri Shah, K.C. Bhattacharya, Maharishi Aravind, and up to Deen Dayal Upadhyay। ये एक अलग धारा अंदर अंदर चल रही थी, और सबसे गंभीर धारा भारत के बारे में चिंतन करने वाली यही थी। अगर आप कहें कि वास्तव में हमको भारत को किस दृष्टि से देखना चाहिए, तो इसी परंपरागत दृष्टि से देखने की कोशिश करनी चाहिए। थोड़ा पानी पी लेते हैं, फिर इसको थोड़ी देर और करके इसको कंक्लूड कर लेंगे। हमने कुछ सत्र आप लोगों के लिए ऐसे रखे हैं कि एक सत्र की जो ऐसे केवल करने से नहीं होगा, ये बहुत जुटने का काम है। जो वाजपेयी आचार्य जी भी चिंता प्रकट कर रहे थे, समझ नहीं आ रहा है कि वो, हाँ वो इन लोगों के साथ, ये संस्कृत वालों के साथ बड़ी दिक्कत है, इसको आप लोग अदरवाइज ना लीजिएगा। वो जो बहुत जल्दी घेरा बना लेते हैं अपने चारों तरफ कि बस पर्याप्त है, हम ये अगर हम नव्य न्याय पढ़ते हैं तो बस नव्य न्याय सब कुछ हमारे लिए, इसके बाद कुछ नहीं। वो आपके लिए हो सकता है कि सब कुछ हो, लेकिन जो उसको चैलेंज मिल रहा है वो चैलेंज तो बहुत बाहर से दूसरे तरीके के मिल रहे हैं ना, उसका आपकी विद्या का कोई प्रभाव समाज पर नहीं दिखाई दे रहा है। ये जो घेटो बना करके काम नहीं चलेगा, वो निकलना पड़ेगा, वो अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, और जिन एडियम्स में और जिस फर्टिलिटी के साथ वो अपनी बात कहते हैं, उन्हीं एडियम्स में उसी फर्टिलिटी के साथ उनको जवाब देना पड़ेगा। किया लोगों ने अभी, जो आपको जितने नाम अभी अपने हमने आपको गिराए, तो सभी लोगों ने ये काम किया। राजीव मल्होत्रा कर ही रहे उसको अपने स्तर से, नहीं वो बहुत सारी चीजें इंगित किया उन्होंने, ऐसे एकदम से थोड़ी सी चीजें खत्म हो जाएंगी, हम
से कम उन्होंने उनकी लैंग्वेज में उनके एडियम्स में बात करना तो शुरू किया ना, उनकी प्रॉब्लम्स को उन्होंने रिकॉग्नाइज किया, चिन्हित तो किया ना समस्या को। तो समस्या जब तक चिन्हित नहीं है तब तक क्या बिल्कुल मानना पड़ेगा। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसमें काम किया लेकिन वो कहीं से हमारे डिस्कोर्स में नहीं है, कहीं हमारे वो चिंता में नहीं है, तो कोर्स में भले वो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। ब्रेकिंग हम तो इसको हम तो इसको बहुत ज्यादा नहीं इम्पोर्टेंट मानते कि आप सिलेबस में आप क्या पढ़ाते क्या नहीं पढ़ाते। ठीक है, अगर आप कुछ कर पाए तो कर पाए, इसी सिलेबस के सहारे आप बहुत कुछ चीजें आप बता सकते हैं। भैया आप हॉब्स पढ़ाते हैं तो हॉब्स जो कह रहा है स्टेट के बारे में, आप उसकी इंटरनल क्रिटिक कर सकते हो, उसकी उसके लिए पूरा स्पेस है। रूफो जो कह रहा हो रूफो की आप इंटरनल क्रिटिक कर सकते हो, ऊपर से आपको कहने की कोई जरूरत नहीं कि लेकिन ये भारतीय दृष्टि के अनुरूप नहीं है, ये सब कहने की कोई जरूरत नहीं है। वो स्वयं अपने में ही जाल में फंसा रहा है और आपको भी फंसाने की जरूरत नहीं है। वेस्टर्न स्कॉलर्स ने ही उसकी अच्छी खबर ली है। ये जो मॉडर्न साइंस है, मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी है, ये पूरी मॉडर्निटी है, इसकी पूरी खबर उन्हीं लोगों ने ली है। क्रिटिक को तो कंटेंट में जोड़ना पड़ेगा ना। हाँ, क्रिटिक कंटेंट में नहीं। हाँ, वो नहीं है, वो उसको आपको कंटेंट में जोड़ना पड़ेगा, वो आप जोड़िए। किसने रोका आपको ये करने के? प्रॉब्लम ये है कि हम जब यहाँ सोशल साइंसेस की बुक्स देखते हैं तो उसमें उसके फीचर्स तो बताए हैं बट क्रिटिक कहीं नहीं है। होना चाहिए, अब वो अजीबो गरीब बात, जैसे कोई कई बातें तो कॉमन सेंस की है, मतलब जैसे बुद्धिज्म क्यों आया, तो इसलिए आया क्योंकि ब्राह्मणों ने कर्मकांड बहुत करने शुरू कर दिए। अरे भाई ब्राह्मण कर्मकांड कर रहे तो आपको क्या समस्या थी? उस दिन स्वामी जी थे वहां पर आनंदवन में, इतनी व्यस्तता के बाद उन्होंने वो दो घंटे ढाई घंटे पूजा की, वहां बैठे, फिर वहां से यहाँ आए, तीन दिन से उनकी यहाँ भी व्यस्तता देख रहे हैं। तो स्वामी जी की समस्या आने को उनको सारे काम भी करने हैं, पूजा भी करनी है, कर्मकांड को भी फॉलो करना है, सब करना है, इसमें समाज को क्या प्रॉब्लम है जो बुद्धिज्म आ गया और उसके आने के बाद से सारे कर्मकांड समाप्त हो जाने चाहिए थे, ऐसा तो हुआ नहीं। ये सब उल्टे पुलटे तर्क जो दो मिनट में ध्वस्त हो जाए उसको हम लेकर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। एक दिन हमारा भतीजा कह रहा था कि वो, हमने पूछा क्यों बुद्धिज्म आया, तो उसने कहा किस लिए, आपने किसने कहा, किताब में लिख रहा हूँ। इसका क्या मतलब है? वर्ण व्यवस्था जो है, जैसे हमारे यहाँ कहते हैं कि वर्ण व्यवस्था जो है भारत के पिछलेपन का कारण रही। अंग्रेजों के आने तक 1750 तक वर्ल्ड ट्रेड में भारत का हिस्सा 30-32% रहा, यह हर आदमी मानता है। कोई 30 मानता, कोई 32 मानता, कोई 35 मानता, 30 से कम कोई नहीं मानता। आज हम 3% पर भी नहीं है, वो तो बड़ी व्यवस्था ही थी ना। हम ब्राह्मण हैं, हमारे ऊपर 10 तरह के प्रतिबंध हैं कि हम यहाँ नहीं खा सकते, यहाँ नहीं उठ सकते, यहाँ नहीं बैठ सकते, यहाँ नहीं जा सकते, इसको नहीं छू सकते, इससे छुआ नहीं सकते, इसमें आपको क्या प्रॉब्लम है? तो हमारी प्रॉब्लम है ना। अच्छा, हम आपको छुए कि नहीं छुए ये तो आपका राइट है, लेकिन आप हमको छुए कि नहीं छुए ये भी तो हमारा राइट है ना। आप क्यों चाहते हैं कि हम आपको छुए? और हमारे घरों में ऐसी बहुत सारी स्थितियां होती हैं जिसमें हम अपने घर के परिवार के सदस्यों को नहीं छूते, उनका स्पर्श नहीं करते, उसको स्पृश्य विवेक कहा गया। अब आप वो छुआछूत से ऐसा हो, अरे इतनी बड़ी बड़ी लड़ाइयां हम लोगों ने लड़ी जीती। जिस इस्लाम ने पूरे यूरोप को 3 दशक में कैप्चर कर लिया, उसको हिंदुस्तान पहुंचने में नाकों चने चबाने पड़ गए, और कभी भी इस्लाम का शासन जो है अखिल भारतीय शासन नहीं हो पाया, हमेशा वो एक नए किसी क्षेत्र में सीमित रहा। और कई बार ऐसा रहा कि इस्लाम के शासन के की अपेक्षा जो हिंदुओं का शासन था वो कई बार दक्षिण भारत में विशेष रूप से उनका ज्यादा विस्तृत शासन था। कई बार ऐसा रहा, संघर्ष रुका भी नहीं, उस संघर्ष कभी रुका भी नहीं, हम लोग लड़ते रहे। और पूरा उन्होंने सब ये सब यूरोप वगैरह सब उन्होंने सब हिला करके रख दिया। ऐसे बताते हैं कि वो घोड़ा आता था और घोड़ा दौड़ाता चला जाता था, कोई उसका प्रतिरोध नहीं करता था, ऐसे पढ़ाया जाता है। वो शाम को हिंदू सैनिक अपना अपना चूल्हा जला करके अपने अपनी जाति वर्ण के हिसाब से भोजन बनाते थे, तो उसमें आपको क्या समस्या है भाई? ठीक है, उसमें वो अपना बनाते थे, अपना खाते थे। अगर जाति वर्ण की समस्या कहीं कोई है तो आप उसको इंडिकेट करिए उसके स्फीयर में, जहां वो नहीं है वहां आप उसको क्यों लेकर के जा रहे हैं?
जितने भारतीय स्त्रियों के मानक हैं, वो सीता हो, वो सावित्री हो, वो द्रौपदी हो, वो उसका क्या नाम था, सुलोचना हो, वो मीरा हो, सबको आप जो है वो फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से आप देखना शुरू कर दे, ऐसे थोड़े होगा। मीरा को भी वो फेमिनिस्ट लेंस से देखना शुरू कर देते हैं, सीता को भी देखना शुरू कर देते हैं, द्रौपदी को देख रहे हैं, ऐसी चीजें थोड़े होती हैं। और खुद उन्हीं लोगों ने वहीं पर वो पोस्ट फेमिनिज्म, वो पूरी की पूरी आइडियोलॉजी आ गई, और अब वहां यूरोप में ही कह रहे हैं कि फेमिनिज्म जैसा कुछ नहीं है, फेमिनिजम्स है, यानी स्त्रियों को अपने आप को देखने की भी बहुत सारी दृष्टियां हैं। ब्लैक विमेन ने वहां पर कह दिया कि भाई ये जो फेमिनिज्म है ये अपने आप में एक इंपीरियल कॉन्सेप्ट है, ये व्हाइट विमेन की प्रॉब्लम है, आवश्यक नहीं कि ब्लैक विमेन की भी प्रॉब्लम हो, लिहाजा हमारी अपनी चिंताएं अलग है, हम इनके साथ जो है एग्री नहीं करते। वो खुद ही कह रही है, कल्चरल फेमिनिज्म का कॉन्सेप्ट आ गया, इको फेमिनिज्म का कॉन्सेप्ट आ गया, साइको फेमिनिज्म का कॉन्सेप्ट आ गया, बहुत सारी और वहीं से आ गई सब, हम लोगों ने पैदा नहीं की, अब हम जानते नहीं है, इसलिए अब इसकी किसका कहना है। चलिए एक सवाल, जो नॉन सेकुलर है, जो धार्मिक है, अपने धार्मिक अनुशासनों का पालन करते हैं, लेकिन समाज तो हमारा ऑलमोस्ट सेकुलर हो चुका है, उसी तरीके से वो कुछ संस्थाएं हैं, अब जैसे यहाँ मठ हैं, वो कोशिश करते हैं भाई ज़्यादा से ज़्यादा परिवार हमसे जुड़े, उनके अंदर इस प्रकार के हिंदू संस्कार हो, उनके बच्चे संस्कृत पढ़ें, अपनी परंपरा को जानें, अपने संस्कारों से वो परिपूरित हों, लेकिन सारा बेंगलोर तो आपका किधर जा रहा हो तो आपको अच्छी तरह समझते हैं। अभी कुछ विद्यार्थियों ने हमको बनारस में बेंगलोर का जो हाल बताया वो तो कभी हम लोग कल्पना नहीं कर सकते, जो सिलिकॉन वैली के नाम पर जो हो रहा है यहाँ पर, और फिर आप सोचिए कि आप और हम कितने हैं जो पूर्ण प्रमति और इस तरीके की कुछ संस्थाओं और मठों से जुड़े हुए हैं पूरे बेंगलोर की अपेक्षा, तो सोसाइटी उनके आप ही डिसइंटीग्रेटेड है। पूरा यूरोप इस समय जो है वो लावारिस बच्चों का, थके हारे बूढ़ों का और तलाकशुदा पुरुषों और महिलाओं का महाद्वीप बन चुका है, कोई उसके पास अब कोई इंटरनल वाइटलिटी बची नहीं। पूरे अमेरिका में 50% बच्चे, 50% जो चिल्ड्रेन हैं वो फैमिली सिस्टम के बाहर जन्म ले रहे हैं, जो बच्चे हैं उनको पता नहीं कि उनकी माँ कितने पुरुषों के साथ अब तक विवाह कर चुकी है या उनके पिता जो है अब तक कितनी महिलाओं के साथ विवाह कर चुके हैं, ये हालात हैं। तो सोसाइटी तो पूरी तरीके से डिसइंटीग्रेट कर चुकी है। अब ऐसी सोसाइटी के अंदर आपको एक कैपिटलिस्ट व्यवस्था चलानी है जिसके अंदर कोई समाज का अनुशासन नहीं, कोई परिवार का अनुशासन नहीं, कोई धर्म का अनुशासन नहीं, तो केवल फिर लॉ एंड ऑर्डर से ही चलेगा। इसीलिए वहां आपको लगता है कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत बढ़िया है, अमेरिका में बड़ा स्ट्रिक्ट है, क्योंकि ऐसे समाज को आप बिना लॉ एंड ऑर्डर के चला ही नहीं सकते। जिस समाज में जितना अधिक लॉ एंड ऑर्डर की गुंजाइश होती है वो समाज अंदर से उतना ही ज्यादा इनडिसिप्लिन होता है। वो उनके यहां भी एक कॉन्सेप्ट है, उसको कहा गया द ग्रेट चेन ऑफ बीइंग, वो ए ऑल ऑफ जॉय एक बार उसने किताबी लिखी है द ग्रेट चेन ऑफ बीइंग, बाइबल का फ्रेज है। ट्रेडिशनली उनके यहां भी यह माना गया कि मनुष्य को अनुशासित करने की जो चेन है उसकी बहुत सारी कड़ियां हैं, उसमें आत्मानुशासन भी है, फैमिली भी है, सोसाइटी भी है, कम्युनिटी भी है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी है। जब इतने लेवल पर आदमी अनुशासित होगा तब स्टेट उसको अनुशासित कर सकता है। अब घर में कोई अनुशासन है नहीं, अपने कोई समझ है नहीं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस उसको कोई अच्छे बुरे का ज्ञान दे नहीं रहे, सोसाइटी को किसी तरह का कोई कंसिडरेशन है नहीं, तो पुलिस कहां तक लोगों को कंट्रोल करेगी। बाबा हमारे यहाँ कितना भी बुलडोजर चलवा दें वो बुलडोजर से रामराज्य आने वाला है, वो सब अनुशासन भंग है, केवल ऊपर से कुछ चीजें ऐसी दिखाई दे रही हैं। वही चर्च का भी हाल है, कन्वर्जन में अपना लगे वो जो उनका काम है कुछ अपना, जैसे जिसको लकीर पीटना कहते हो कर रहे हैं। हालांकि किसी भी सभ्यता में कोई भी संस्था पूरी तरीके से समाप्त नहीं है, कभी भी किसी सभ्यता में अच्छे लोग हमेशा के लिए या पूरी तरीके से समाप्त नहीं हो जाते, वहां भी ऐसे लोग हुए 20th सेंचुरी में जिन्होंने यूरोप को या वहां के लोगों को आगाह किया,
कि आपको क्या होना चाहिए था और आप क्या हो गए। उसमें इलियट है, उसमें रोजर स्क्रूटन है, उसमें उधर एडमंड बर्क है, इधर आपके जोजेफ पाइपर हैं, विलियम ब्लैक हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जीके चेस्टर्टन हैं, उन्होंने खुद यूरोप के लोगों को और इंग्लैंड के लोगों को आगाह किया कि आपको क्या होना चाहिए था और आप क्या हो। इसमें एक जो दो दुविधाएं आती हैं, पहले भी आपसे मैंने रखी, लेकिन इससे फिर ये भी बात आती है कि क्रिश्चियनिटी जो होनी चाहिए वो नहीं है, ऐसा बात के लोग कर रहे हैं। तो आफ्टर द एडवेंट ऑफ क्रिश्चियनिटी, दैट इज सेकेंड और थर्ड सेंचुरी टिल 1000 व्हेन प्रोटेस्टेंट्स केम टिल देन, तो यानी उनका कोई शुद्ध स्वरूप भी था जो बहुत ज़्यादा जो निरापद था एक बार। दूसरा, जो मोहम्मद मूर्तियों को तोड़कर इस्लाम स्थापित कर रहे हैं, तो इस्लाम का शुद्ध स्वरूप हम कैसे माने कि इस्लाम का भी शुद्ध। देखिए ऐसा है कि इस्लाम के बारे में भी दो बातें हैं, एक अभी 4:30 हो गया, बस में जाना है, टीचर्स को वेट करना है, खत्म करें इसको, किसी और उसमें लेंगे कुमार स्वामी वगैरह। इस्लाम के भी वो दो रूप माने जा रहे हैं। अभी भी लोग इस बात को कह रहे हैं कि जो रिलीजियस इस्लाम है और जो हिस्टोरिकल इस्लाम है, दोनों में इसको मुल्ला मौलवियों ने बिगाड़ा है, अल्लाह का मुसलमान और अल्लाह का इस्लाम और मुल्ला का मुसलमान। हाँ, क्योंकि जिस तरीके के इस्लामिक स्कॉलर्स हुए हैं और जिस तरीके से उन्होंने इस्लाम को इंटरप्रेट किया, ठीक है, नहीं वो देखिए मोहम्मद के कैरेक्टर को लेकर के भी बहुत सारी चीजें हैं, और ये सारी चीजें अगर आप देखने लगेंगे तो फिर वो हमारे यहाँ भी बहुत सारी समस्याएं थी, जैसे ऋषियों के बारे में बहुत सारे जो हमारे जो पौराणिक चरित्र हैं उनके बारे में ऐसी बहुत ऋषि जो है। एक बार हम लोगों ने पूछा दादा शास्त्री से, उन्होंने कहा कि ऋषि देखिए सृष्टि के आरंभ में उत्पन्न होने वाली आध्यात्मिक सत्ताएं हैं, वो कोई सामान्य पुरुष स्त्रियां नहीं है, और इसलिए आप उनको इन लेंसेज से नहीं देख सकते। नहीं, मोहम्मद को भी आप जिस आधार पर मोहम्मद को देख रहे हैं वो सोर्सेस कितने ऑथेंटिक है। मोहम्मद को लेकर किसी मुसलमान को तो प्रॉब्लम नहीं है, बट दे देमसेल्फ से नहीं, दे आर प्राउडली सेइंग ना दैट मोहम्मद डिस्ट्रॉयड टेंपल्स एंड ऑफ दोस पैगन्स एंड आइडल्स ऑफ पैगन्स। नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल उसमें यह है कि चूंकि ये सब सेमिटिक रिलीजन है, तो इन सेमिटिक रिलीजन को